पर्यावरण से मिलने वाली बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जो काफी ज्यादा महंगी मानी जाती हैं, फिर चाहे वो सोना चांदी हो या फिर कोई हीरे जवाहरात। आज इन सब की कीमत आसमान छूती है, लेकिन इसके अलावा पर्यावरण ने हमें कुछ ऐसा दिया है जो हम देखकर भी नहीं देख पाते, और वो हैं जानवर। जी हाँ दोस्तों, जानवर में भी कुछ ऐसी चीजें पाई जाती है जो काफी ज्यादा कीमती होती हैं। इनकी कीमत हीरे जवाहरात से भी कई गुना ज्यादा होती है, और आज हम आपको उन जानवरों से मिलवाएंगे जिनके तरल पदार्थ बहुत कीमती हैं। सुनकर आप दंग रह जाओगे। तो चलिए देर किस बात की, वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 5, स्कॉर्पियन वेनम। साउथ अफ्रीका के केकड़े की डिमांड काफी ज्यादा होती है आजकल। यहाँ के लोग इसको पकाकर खाना पसंद करते हैं, लेकिन जरा रुकिए, क्योंकि केकड़े सिर्फ खाने के लिए नहीं बल्कि और भी बहुत काम आ सकते हैं। हम आपको बता दें कि साइंटिस्ट केकड़े का जहर निकालकर उन पर रिसर्च करते हैं। इनके जहर से पेन किलर और कैंसर जैसी बीमारियों से निजात दिलाने वाली दवाइयां तैयार करने का काम आता है, जिसकी वजह से आज इनके जहर की डिमांड काफी बढ़ चुकी है। भले ही आपको केकड़े मार्केट के अंदर बहुत सस्ते दामों में मिल जाते हो, लेकिन इन केकड़ों के जहर की कीमत करीब $39 मिलियन है। नंबर 4, बुल सीमन। गायों को पालने वाला हर फार्मर चाहता है कि उनके गाय काफी ज्यादा तंदुरुस्त और स्वस्थ रहे, ताकि वो उसको अच्छा और पौष्टिक दूध प्रोवाइड करा सके। इसलिए बहुत से फार्मर भैंस का सीमन निकालकर अपनी गायों में इंजेक्ट करवाते हैं, ताकि वो आने वाले समय में अच्छे और तंदुरुस्त बच्चे को जन्म दे सके, ताकि वो बच्चे आगे चलकर उनके काम आ सके और उनके उस बिजनेस को आगे बढ़ाया जा सके। इसीलिए यही सीमन की कितनी भी कीमत देने को तैयार हो जाते हैं। एक गैलन सीमन की कीमत करीब 40 करोड़ रुपए होती है। नंबर 3, बियर गॉल ब्लैडर बाइल। कैंसर की बढ़ती संख्या को देखकर आजकल बीमारी से निजात दिलाने के लिए बहुत से जानवरों का इस्तेमाल होता है, जिसमें एक जानवर भालू भी शामिल है। जी हाँ दोस्तों, चाइना में भालू के बाइल को निकालकर उनसे कैंसर जैसे भयानक बीमारियों से लड़ा जाता है। ये 100% काम करता है, लेकिन उस भालू के बाइल को निकालने के लिए काम काफी दर्दनाक होता है, जिसकी वजह से इनको अब इल्लीगल करार दे दिया गया है। लेकिन कैंसर जैसी बढ़ती हुई बीमारी को देखकर आज इनकी कीमत और ज्यादा बढ़ चुकी है। इसकी कीमत $90,000 होती है। नंबर 2, रेस हॉर्स सीमन। रेस में इस्तेमाल होने वाले घोड़े काफी ज्यादा ताकतवर होते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर आने वाले लाखों लोग इन पर पैसों की बाजी लगाते हैं, जिसकी वजह से इन घोड़ों को काफी ज्यादा ताकतवर बनाया जाता है। लेकिन जिनके पास इतने ताकतवर घोड़े नहीं होते, इनको घोड़े के सीमन का इस्तेमाल करना पड़ता है। रेस के घोड़े से सीमन निकालकर बेजान घोड़ों में इंजेक्ट कर दिया जाता है, ताकि उनको भी रेस के घोड़ों की तरह ताकतवर बनाया जा सके। इसी वजह से इन घोड़ों के मालिक रेस के घोड़ों के सीमन के लिए कुछ भी कीमत देने को तैयार हो जाते हैं। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि घोड़े की सीमन की कीमत करीब $125 मिलियन पहुंच जाती है। नंबर 1, कोबरा पॉइजन। कोबरा सबसे जहरीला सांप कहा जाता है। इसका जहर इंसान के शरीर में जाते ही उसे मौत की नींद सुला देता है। लेकिन इसका जहर केवल इंसान को मारने के लिए नहीं बल्कि इंसान को ठीक करने के काम भी आता है। जी हाँ दोस्तों, साइंटिस्ट कोबरा का जहर निकालकर उस पर रिसर्च करते हैं, ताकि ये कोबरा के जहर से दवाइयां बना सके, और इसी वजह से ये इसके लिए कुछ भी कीमत देने को तैयार हो जाते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि कोबरा के एक कैरेन की कीमत करीब $1.5 मिलियन होती है। तो दोस्तों, इनमें से कौन सा तरल पदार्थ आपको सबसे ज्यादा यूजफुल लगा, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। साथ ही मनीषा सिंह और मानस कालीता हमारे ऐसे 2 व्यूअर हैं जो हमें प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं। अगर आप भी चाहते हैं अगली वीडियो में आपका नाम लिया जाए तो हमारे वीडियो पर कमेंट कर दीजिए, और साथ ही ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।